الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا. اقرأ معهد الحافظات بشاور شارع ورسك جماعت خاصة سال أول مضمون حديث سبق نمبر 18 حديث نمبر 34. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال كنت خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما فقال يا غلام احفظ الله يحفظك احفظ الله تجده تجاهك وإذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك رفعت الأقلام وجفت الصحف رواه أحمد والترمذي. ترجمة. ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے تھا ایک دن، یعنی یا تو پیچھے سوار تھا کسی سواری پر اور یا پیدل ان کے پیچھے چل رہا تھا. فقال، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یا غلامو اے لڑکے احفظ اللہ، اللہ کی حفاظت کرو، یعنی اللہ کے حقوق کی، اللہ تعالیٰ کے احکامات کی حفاظت کرو. یحفظ کا، تو وہ تیری حفاظت کرے گا. احفظ اللہ، اللہ تعالیٰ کے احکامات کی حفاظت کرو. تجدہ، تو پائے گا اس کو، تجاہ کا اپنے سامنے. وَإِذَا سَأَلْتَ، اور جب تم سوال کرو کچھ مانگو، فَاسْأَلِ اللَّهَ، تو اللہ سے مانگو. وَإِذَا اسْتَعَنْتَ، اور جب تم مدد طلب کرو، فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ، تو اللہ سے مدد طلب کرو. وَعْلَمْ، اور جان لو، اَنَّ الْأُمَّتَ لَوِ اجْتَمَعَتْ، کہ اگر تمام مخلوق جمع ہو جائے، عَلَى، اس بات پر، اَن يَنفَعُوكَ بِشَيْءٍ، کہ تجھے کچھ نفع پہنچائے، کچھ فائدہ پہنچائے، لَمْ يَنفَعُوكَ، تو وہ تجھے فائدہ نہیں پہنچا سکتے، إِلَّا بِشَيْءٍ، مگر صرف اتنا ہی، قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكْ، جو اللہ نے تیرے لیے لکھ دیا ہے، یعنی جو تیرے مقدر میں ہیں. وَلَوْ اجْتَمَعُوا، اور اگر تمام مخلوق اس بات پر جمع ہو جائے، اَن يَضُرُّوكَ بِشَيْءٍ، کہ وہ تمہیں کوئی تکلیف کوئی نقصان پہنچائے، لَمْ يَضُرُّوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ، تو وہ تمہیں اتنا ہی نقصان پہنچا سکتے ہیں. قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ عَلَيْكَ، جو اللہ تعالیٰ نے تیرے لیے لکھ دیا ہے. رفعت الاقلام، قلم اٹھا لیے گئے ہیں. وجفت الصحف، اور صحیفے خشک ہو گئے ہیں. اس حدیث کو امام احمد اور ترمذی رحمہ اللہ نے روایت کیا ہے. حدیث کی تشریح. راوی حدیث جو ابن عباس رضی اللہ عنہ ہیں، ان کے مختصر حالات. نام ان کا عبداللہ ہے، والد کا نام عباس ہے، اور والدہ کا نام ام الفضل. کنیت ان کی ابو العباس ہے. یہ ابتدا ہی میں اپنی والدہ کے ساتھ اسلام لے آئے تھے، اور حضرت میمونہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ تھی، یہ ان کے بانجے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی وجہ سے ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے تھے اور وضو کا پانی پیش کیا تھا، تو اسی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے دعا فرمائی تھی، اور دعا یہ کی تھی کہ اللہم فقہ فی الدین وعلمہ التأویل، کہ اے اللہ فقہ فی الدین، ان کو یعنی ابن عباس کو دین کی سمجھ عطا کر دے، وعلمہ التأویل، اور ان کو تعویل سکھا دے. تو اسی وجہ سے بعد میں ابن عباس رضی اللہ عنہ مفسر قرآن بن گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا کی وجہ سے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے وقت ان کی عمر 13 سال تھی، اور اپنے آخری عمر میں یہ طائف منتقل ہو گئے تھے، اور طائف ہی میں 68 ہجری میں ان کا انتقال ہوا.
मोहम्मद बिन हनफिया ने इनकी नमाजी जनाजा पढ़ाई। आगे अब हदीस में जो इनसे हदीस मरवी है वो एक वाकया नकल करते हैं। फरमाते हैं कि मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जा रहा था तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे मुखातब करके कहा कि इहफ़िज़िल्लाह यहफ़िज़का, इहफ़िज़िल्लाह तजिदहु तुजाहका, कि अल्लाह के अहकामात की, अल्लाह ताला के हुदूद की हिफाजत करो तो अल्लाह ताला तेरी हिफाजत करेगा या तुम अल्लाह ताला को अपने सामने पाओगे। तो ये तजिदहु तुजाहका कि तू अल्लाह को अपने सामने पाएगा, तो इसके दो मतलब हो सकते हैं। पहला मतलब ये है कि अगर तुम अल्लाह ताला के हुकूक़ की अदायगी करोगे यानी उसकी इबादत और इताअत और उसके अहकाम की फर्माबरदारी पर पाबंदी के साथ अमल करोगे तो अल्लाह ताला तुम्हें अपनी हिफाजत में रखेगा, अपनी पनाह में रखेगा और तुम्हारे साथ तुम्हारे मामलात में मदद करेगा, तुम्हारे मुश्किलात को हल करेगा और तुम्हारा जो मकसद है, तुम्हारा जो इरादा है उसमें तुम्हें कामयाबी अता फरमाएगा। और दूसरा मतलब इसका ये है यानी तुम अल्लाह को अपने सामने पाओगे, यानी अगर तुम अल्लाह ताला के अहकामात की, अल्लाह ताला के हुकूक़ और हुदूद की पाबंदी करोगे, इताअत और इबादत करोगे, अल्लाह ताला की रज़ा और खुशनुदी हासिल करने के लिए मेहनत करोगे तो उस वक्त तुम्हारी निगाह, तुम्हारी नज़र अल्लाह ताला को इस तरह पा लेगी गोया कि वो तुम्हारे सामने ही मौजूद है, यानी तुम्हारी मदद और नुसरत के लिए हर वक्त मौजूद है। आगे वैदा सअल तफस अल्लाह, और जब तुम कुछ मांगो तो अल्लाह ही से मांगो, यानी अल्लाह के अलावा किसी और के सामने हाथ ना फैलाओ, किसी और से कुछ ना मांगो, क्योंकि अता और बख्शिश जो देना है ये तमाम ख़जाने जो है वो अल्लाह ताला की कुदरत में हैं, अल्लाह ताला के कब्ज़े में हैं। दुनिया और आखिरत की जो भलाई है वो जो है अल्लाह ताला के पास है, अल्लाह ताला की रहमत से ही इंसानों को सब कुछ पहुँचता है। और हकीकत में जो अल्लाह ताला के सामने सवाल करना है अल्लाह ताला से या अल्लाह ताला से कुछ मांगना है तो ये असल में बंदा जो है वो अपनी आजजी का, अपनी मोहताजगी का इजहार करता है और यही उबूदियत की शान भी है, बंदगी इसी को कहा जाता है। तो वैदा साल तफसल्ला, जब सवाल करो तो अल्लाह से सवाल करो, वैदस्तान तफस्तान बिल्ला, और जब मदद मांगो तो मदद अल्लाह ही से मांगो। وَاعْلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوِ اجْتَمَعَتْ عَلَى أَنْ يَنْفَعُوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَنْفَعُوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ, اگر تمام امت تمہیں کوئی فائدہ پہنچانا چاہے تو جب تک اللہ کی مرضی نہ ہو, اللہ تعالیٰ نہ چاہے تو تمہیں کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتا۔ وَلَوِ اجْتَمَعُوا عَلَى أَنْ يَضُرُّوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَضُرُّوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ عَلَيْكَ, اور اسی طرح اگر کوئی بندہ تمہیں نقصان پہنچانا چاہتا ہے اور تمام مخلوقات تمہیں نقصان پہنچانے پر جمع بھی ہو جائے, وہ اتفاق بھی کر لے کہ تمہیں کوئی نقصان پہنچائیں گے, لیکن جب تک تمہاری تقدیر میں نہیں ہوگا تو تب تک وہ تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ رفعت الاقلام وجفت الصحف, قلم اٹھا لیے گئے ہیں اور صحیفے خشک ہو گئے, یعنی جو قلم اٹھانے کا مطلب یہ ہے کہ جو احکامات صادر ہونے تھے, آنے تھے, وہ سب پہلے سے لکھے جا چکے ہیں اور صحیفے بھی خشک ہو چکے ہیں, یعنی قیامت تک جو کچھ ہونے والا ہے اور جس کے ساتھ جو کچھ پیش آنا ہے تو وہ تقدیر کی کتاب میں لکھا جا چکا ہے اور کتاب خشک ہو گئی ہے۔ یعنی خشک ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جو کچھ لکھا جا چکا ہے نہ اس کو مٹایا جا سکتا ہے اور نہ اس میں کوئی تبدیلی ہو سکتی ہے, نہ اس کے اوپر کچھ اور لکھا جا سکتا ہے۔ اب بعض روایات میں یہ آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمام مخلوقات کو پیدا کرنے سے پہلے قلم کو پیدا فرمایا, تو قلم نے اللہ تعالیٰ سے یہ پوچھا کہ میں کیا لکھوں, تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تقدیر لکھو, یعنی قیامت تک جو ہونے والا ہے وہ سب لکھ دو۔ تو قلم نے وہ تمام چیزیں, قیامت تک کو ہونے والے تمام واقعات لکھ دیے۔ اب یہاں پہ ایک اعتراض ہے, ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس حدیث میں آتا ہے کہ رفعت الاقلام وجفت الصحف, کے قلم اٹھا لیے گئے ہیں اور صحیفے خشک ہو چکے ہیں, یعنی جو تقدیر میں لکھا جا چکا ہے اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی بلکہ منعن وہی پیش آئے گا۔ جبکہ قرآن کی آیت میں آتا ہے کہ یمحو اللہ ما یشاء, کہ اللہ جو چاہتا ہے تو اس کو مٹا دیتا ہے, یعنی اگر کوئی بندے کے ساتھ کوئی واقعہ پیش ہونے والا ہے یا کچھ ہونے والا ہے تو اللہ تعالیٰ اگر چاہے تو اس کو ہٹا بھی سکتے ہیں, مٹا بھی سکتے ہیں جب وہ چاہتا ہے۔ تو بظاہر آیت میں اور حدیث میں تعارض ہے,
तो इस तआरुज़ को ख़त्म करने के लिए ये जवाब दिया जाता है कि अल्लाह ताला के पास जो किताबें हैं वो दो हैं, एक लोहे महफूज है, तो लोहे महफूज के बारे में ये हदीस में जो आया है ये उसके बारे में, लोहे महफूज के बारे में कोई इसमें कोई तगैयुर नहीं हो सकता, कोई तब्दीली उसमें नहीं आ सकती। और जो आयत है वो दूसरी किताब के बारे में है, और दूसरी किताब वो है कि जिसमें फ़रिश्ते बंदों के आमाल लिखते हैं, तो आयत से मुराद वही है कि फ़रिश्ते जो बंदों के आमाल लिखते हैं, तो अल्लाह ताला की मर्ज़ी जब होती है, जब वो चाहता है कि उसमें कुछ मिटा दें, कोई गुनाह उसने किया है और अल्लाह मिटाना चाहे तो फ़रिश्तों को हुक्म कर देते हैं, तो उस किताब से वो मिटा देते हैं। और अगर कोई बंदा नेक अमल करता है तो उसके लिए उसमें लिखा भी जाता है, तो इससे एतराज़ भी ख़त्म हो गया। यानी हदीस में है कि तकदीर में कोई तब्दीली नहीं हो सकती, तो मुराद इससे लोहे महफूज है कि लोहे महफूज में जो कुछ लिखा जा चुका है उसमें तब्दीली नहीं हो सकती। और जो आयत में आया है कि अल्लाह ताला जब चाहे तो मिटा भी सकता है, यानी उसमें तब्दीली हो सकती है, तो इससे दूसरी किताब यानी फ़रिश्ते जो बंदों के आमाल जहाँ लिखते हैं तो वो मुराद है कि अल्लाह ताला जब चाहे तो किसी गुनाह को मिटा कर सवाब लिख सकते हैं। यह हदीस नंबर 34 की तशरीह हो गई। आगे अब हदीस नंबर 35 पढ़ेंगे। وعن عبد الرحمن بن عبد الله عن أبيه قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر فانطلق لحاجته فرأينا حمرة معها فرخان فأخذنا فرخيها فجاءت الحمرة فجعلت تفرش فجاء النبي صلى الله عليه وسلم فقال من فجع هذه بولدها ردوا ولدها إليها ورأى قرية نمل قد حرقناها قال من حرق هذه فقلنا نحن قال إنه لا ينبغي أن يعذب بالنار إلا رب النار رواه أبو داود। तर्जमा, अब्दुर्रहमान बिन अब्दुल्ला अपने वालिद से रिवायत करते हैं कि उन्होंने फ़रमाया कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक सफ़र में थे, फ़ंतलक़ा लिहाजतिही, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने किसी हाजत की वजह से या क़ज़ाए हाजत के लिए चले गए, तो हमने एक परिंदा देखा, फ़रअयना हुम्मरतन, चिड़िए की तरह एक परिंदा था, हमने उसको देखा, माहा फरखान, और उस परिंदे के साथ उसके दो बच्चे भी थे, फ़ाखदना फ़रख़ैहा, तो हमने उसके दो बच्चे पकड़ लिए, फ़जाअत अल-हुम्मरतु, वो परिंदा आया, फ़जअलत तुफ़र्रिशु, और अपने पर फैलाने लगा, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और कहा मन फ़जअअ हाज़िही बिवलदिहा, कि इस परिंदे को किसने उसके बच्चों के साथ तकलीफ़ पहुँचाई है, रुद्दू वलदहा इलैहा, इसके बच्चे उसको लौटा दो। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चींटियों का एक बिल देखा, एक बस्ती देखी जिसको हम जला चुके थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसको किसने जलाया है, हमने कहा कि नहनु, हमने जलाया है, कौल, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नहु ला यंबगी अन युअज़्ज़िब बिन्नारी, कि किसी के लिए ये मुनासिब नहीं है, किसी के लिए जायज़ नहीं है कि वो आग के ज़रिए से किसी को तकलीफ़ दे, अजाब दे, सिवाय रब्बुन्नार, आग के रब की, यानी अल्लाह के अलावा किसी और के लिए जायज़ नहीं कि वो आग के ज़रिए से किसी को जलाए। रवाहु अबू दाऊद, इस हदीस को इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह ने रिवायत किया है। हदीस की तशरी, हदीस के रावी अब्दुर्रहमान बिन अब्दुल्ला है, तारीख़ में इनके बारे में तफसीली हालात इनके नहीं मिलते, हाँ इतना ज़रूर है कि ये जो सहाबी हैं अब्दुर्रहमान बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु, तो ये हज़रत मुआज़ रज़ी अल्लाह अन्हु से और हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु से अहादीस जो है वो रिवायत करते हैं, और आगे इनसे भी बहुत सी जमातों ने हदीस नकल की हैं। अब हदीस में एक वाक़या है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ये लोग सफ़र में थे, और आप सल्लम जब क़ज़ाए हाजत के लिए गए तो इन्होंने एक परिंदे को देखा और उसके साथ दो बच्चे थे, तो परिंदे के बच्चे इन्होंने पकड़ लिए, जिससे परिंदे को तकलीफ़ हुई,
तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आए तो इनको वो बच्चे वापस करने का हुक्म दे दिया। इसी तरह चींटियों का एक बिल था कि जिसको इन्होंने आग से जला दिया था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके बारे में भी पूछा और जवाब मिलने पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको मना फरमाया कि आग के ज़रिए किसी के लिए जलाना जायज़ नहीं सिवाय रब्बुन नार के, यानी जो आग का रब है अल्लाह ताला है, तो उनके अलावा किसी के लिए आग से किसी को तकलीफ़ देना ये जायज़ नहीं है। तो इस हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कमाल रहमत, शफ़क़त और नरमी की तरफ इशारा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसानों के साथ तो क्या जानवरों पर परिंदों पर भी रहमत करने वाले थे, शफ़क़त करने वाले थे। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चींटियों को जलाने से और परिंदों को तकलीफ़ देने से मना फरमाया। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो उनको कहा कि रुद्दू वलदहा इलैहा, कि परिंदे को उसके बच्चे वापस कर दो, तो इससे ये बात भी मालूम हुई कि बाज़ लोग जो शुगल के तौर पर या बेचने की खातिर परिंदों के बच्चों को उनके घोंसलों से उठाते हैं, तो ये भी ममनू है, जायज़ नहीं है। और आगे जो चींटियों के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इनको तकलीफ़ ना दो, तो इसके बारे में भी तफसील में ये आता है कि चींटियाँ अगर इब्तिदान किसी को तकलीफ़ पहुँचाएँ, किसी को काटे, तो तब तो किसी दवा वगैरह से के ज़रिए से उसका मारना ये जायज़ है, लेकिन आग के ज़रिए तब उसको उनको नहीं जलाया जाएगा। हाँ, तकलीफ़ उसने पहले पहुँचाई है तो तब उसको अब मारना ये जायज़ है, लेकिन अगर माफ़ कर दिया जाए, छोड़ दिया जाए, तो ये अफजल है। इसी तरह चींटियों के बिल को आग से जलाना ये भी ममनू है और उस पर पानी डालना ये भी मकरूह है। और अगर किसी इंसान को किसी एक चींटी ने काटा तो उसको तो मारा जा सकता है, लेकिन उसके साथ और चींटियों को मारना ये भी जायज़ नहीं होगा। तो इस हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानों के साथ साथ जानवरों पर और परिंदों चींटियों पर भी रहमत और शफ़क़त का उनका ज़िक्र हो गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमत बनकर भेजे गए हैं। आगे हदीस नंबर 36। وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم مر بمجلسين في مسجده فقال كلاهما على خير واحدهما افضل من صاحبه اما هؤلاء فيدعون الله ويرغبون اليه فان شاء اعطاهم وإن شاء منعهم وأما هؤلاء فيتعلمون الفقه أو قال العلم ويعلمون الجاهل فهم أفضل وإنما بعثت معلما ثم جلس فيهم رواه الدارمي ترجمة عبد الله بن عمر رضي الله عنهما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم अपनी मस्जिद में दो मजलिसों के पास से गुज़रे तो फरमाया कि किलाहुमा अला खैरिन, दोनों जमातें खैर पर भलाई पर हैं, व अहदुहुमा अफ़ज़ल मिन सौहिबिही, और इन दोनों जमातों में से, इन दोनों मजलिसों में से एक मजलिस वो दूसरी मजलिस से अफ़ज़ल है। अम्मा हाउला, जो ये लोग हैं, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन दो मजलिसों में से किसी एक की तरफ इशारा करते हुए फरमाया कि जो ये लोग जो हैं फ़ैदउन अल्लाह, वो अल्लाह ताला से दुआ करते हैं, वो मांगते हैं, वो यरगबून इलैही, और उसी की तरफ रगबत करते हैं, यानी ये ज़िक्र अस्कार में मशगूल हैं। फ़इनशा अअताहुम, बस अगर अल्लाह चाहे तो इनको दे दे, व इनशा मनअहुम, और अगर चाहे तो इनको रोक दे, मना कर दे। व अम्मा हाउलाए, और जो ये दूसरे लोग हैं, इन्हें दूसरी मजलिस की तरफ इशारा करते हुए फरमाया कि जो ये लोग हैं फ़यतअल्लमून अल्फ़िक़्हा, तो वो दीन की समझ सीखते हैं, फ़िक़्ह सीखते हैं, अवकाल अल-इल्मा, या फिर फ़िक़्ह की के बजाय इल्म के अल्फाज आए हैं कि ये लोग इल्म सीखते हैं। व युअल्लिमून अल-जाहिला, और जाहिल को जो नासमझ होता है उसको सिखाते भी हैं। फ़हुम अफ़ज़लू, तो ये लोग पहले वालों से बेहतर हैं, अफ़ज़ल हैं। व इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमन, और मैं भी मुअल्लिम बनाकर सिखाने वाला भेजा गया हूँ। सुम्मा जलसा फ़ीहिम, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके साथ बैठ गए, यानी दूसरी मजलिस वालों में बैठ गए।
हदीस, इस हदीस को इमाम दारमी रहमतुल्लाह ने रिवायत किया है। हदीस के रावी अब्दुल्ला बिन अमर रजी अल्लाह अन्हुमा हैं, जिनके हालात आप पीछे पड़ चुकी हैं। इस हदीस में भी एक वाक़े का तस्करा है कि मजलिस में के मस्जिद में दो मजलिसें थी। पहली मजलिस जो एक मजलिस थी वो तो जिक्र व दुआ में नवाफिल तिलावत वगैरह में मशगूल थी, जबकि दूसरी मजलिस जो है वो इलम के सीखने और सिखाने में मशगूल थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने कौल से और अपने अमल से दूसरी मजलिस वालों की फजीलत बयान फरमाई। अपने कौल से तो इस तरह कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमन, कि दूसरी मजलिस वाले इलम सीखते सिखाते हैं और मैं भी मुअल्लिम बनाकर भेजा गया हूँ। तो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल से उनकी फजीलत साबित हो गई, और अपने अमल से भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको अफजल करार दिया। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुम्मा जलस फीहिम, उनमें बैठ गए। यानी दो मजलिसें थी, उनमें से एक को छोड़कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरी मजलिस वालों में बैठ गए। तो इससे भी ये बात साबित हुई कि जो बेहतरीन और अफजल मजलिस थी वो दूसरी वाली थी, जिसमें इलम और इलम सीखा और सिखाया जा रहा था। तो इस हदीस की वजह से उलमा ये फरमाते हैं कि इलम का जो सीखना है और सिखाना है ये इबादत से अफजल है, क्योंकि दो मजलिसों में एक मजलिस वाले तो इबादत कर रहे थे, जिक्र व अस्कार कर रहे थे, नवाफिल तिलावत कर रहे थे, जबकि दूसरी मजलिस वाले इलम सीख और सिखा रहे थे। तो दूसरी मजलिस वालों की फजीलत आप सल्लम ने बयान फरमाई है। तो मालूम हुआ कि दीन का और इलम का जो सीखना है और सिखाना है ये इबादत में मसरूफ़ होने से, इबादत में मशगूल होने से ये अफजल है। इसी तरह कसीर अहादीसें, मुतअद्दद अहादीसें, ये बात भी साबित होती है। जैसा कि एक रिवायत में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक आलिम की फजीलत आबिद पर ऐसी है कि जैसी मेरी फजीलत तुम में से किसी अदना शख्स पर, यानी जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी आम बंदे से ज़्यादा अफजल हैं, तो इसी तरह जो आलिम है, इलम सीखने और सिखाने वाला है, तो वो आबिद से भी अफजल है। इसी तरह अबू ज़र रज़ी अल्लाह अन्हु की एक हदीस भी है, वो फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम इलम का एक बाब सीख लो, ये तुम्हारे लिए 100 रकात से बेहतर है। तो इस हदीस से भी इलम की फजीलत साबित हुई। इसके अलावा और भी मुतअद्दद रिवायात मौजूद हैं आलिम की फजीलत पर, लेकिन जिन रिवायात में आलिम की फजीलत आई है तो उसमें आलिम से मुराद वो आलिम है कि जो इलम सीखने के साथ साथ इबादात भी करता हो, और इलम भी सीखे इबादात भी अपने करे, लेकिन इसके अलावा जो वक्त बच जाता है तो उसमें भी दीन के सीखने और सिखाने में भी मशगूल रहे। और अगर आलिम ऐसा है कि इस्लाम की इशाअत से उसको कोई दिलचस्पी ना हो, यानी आगे पहुंचा ना रहा हो, तो ऐसे आलिम की यहाँ पे फजीलत नहीं है। यानी फजीलत जो है वो ऐसे आलिम की है जो ख़ुद भी सीखे और साथ में आगे भी उसको पहुंचाए। लेकिन अगर कोई आलिम ऐसा है कि ख़ुद तो इलम हासिल कर लिया है लेकिन आगे वो पहुंचाता नहीं है, तो तब वो इस फजीलत से खारिज है, उसकी ये फजीलत नहीं है। हदीस नंबर 36 तक आज का सबक हो गया। उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी सबक की। आप इसको नोट भी कर लीजिए, याद भी कर लीजिएगा, और अपने पास कॉपियों में नोट करके कॉपी स्कूल आप भिजवा दें। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।